हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके पास में एक जियो F220B मॉडल आता है F220B जिसमें प्रॉब्लम हो कि चार्जिंग स्विच ऑफ पे ना हो रही हो और स्विच ऑन पे चार्जिंग हो रही हो और चार्जिंग बढ़ नहीं रही हो, मतलब बैटरी स्टोर नहीं हो रही है, तो उसमें क्या करना है आपको। आप चार्जिंग कनेक्टर भी बदल के देख चुके हैं, चार्जर भी चेंज करके देख चुके हैं, सारा कुछ चेंज करके देख चुके हैं, फिर भी आपको क्या करना है, एक इस जगह से, ये जो पॉइंट है चार्जिंग का, यहाँ से आपको जंपर एक लेना है और इस जगह पर जोड़ देना है। बस इन दोनों को आपस में जंपर में जोड़ देना है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। जियो F220B मॉडल।